हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू यूट्यूब वीडियो। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अमेज़ॉन बेसिक का कीबोर्ड। तो गाइस इसको जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। और आप देख सकते हो यहाँ पर पैकेजिंग बहुत अच्छी तरीके से दिया गया है। और यह रहा हमारा कीबोर्ड। देख सकते हो हमारा कीबोर्ड है। इसका जन्म कुंडली जो हमारा कोई काम का नहीं है, इसको मैं फेंक देता हूँ। और चलो देखते हैं हमारा कीबोर्ड कैसा है। ये उसका माउस है और ये देख सकते हो इसका माउस है गिरी। चलो अब इसको जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। तो ये कीबोर्ड है, इसका भी पन्नी मैं जल्दी से हटा देता हूँ। देख सकते हो गाइस, ये है अमेज़ॉन बेसिक का कीबोर्ड। और ये माउस के अंदर एक यूएसबी के रहता है, उसको लैपटॉप में लगाएंगे। और इसको मैं एक हफ़्ते से यूज़ कर रहा हूँ। ये तो अनबॉक्सिंग मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। यहाँ पर भी एक सेल लगता है कीबोर्ड में, घड़ी वाला सेल लग जाता है। और ये स्टैंड दिया है कीबोर्ड को आराम से मतलब रख के टाइपिंग करने वाला। ये देख सकते हो वैसे कीबोर्ड का वॉइस में मस्त है। अब इसको हम लैपटॉप में ट्राई करेंगे टाइपिंग टेस्ट। तो चलो करते हैं। और इसमें जो दिया है पोर्ट उसको हम लगा देते हैं यूएसबी वाला, तभी ये वर्क करेगा। इसको हम लगा दिए। अब चलो टाइपिंग करते हैं। देख सकते हो ये मस्त टाइपिंग करके दे रहा है।